सर ये कि आपका पाइप आ गया है, ठीक है सर। और एक ये आपका पाइप आ गया है, ठीक है सर जी, ये वाला। और यहाँ पर मैं आपने बोला था कि बाहर से आपका पाइप जाएगा, बच्चे वगैरह फुटबॉल खेलते हैं तो पाइप को ना लगे, तो ये पाइप आपका यहाँ से आया है और पीछे से जाके ये बाहर आ गया है। अब इसका आउटडोर भी इसकी बैक साइड में लग जाएगा दीवार पे जब आप लगाएंगे। एक ये आ गया पाइप, ठीक है सर आपका, और एक वो आ गया। आपके मुकम्मल पाइप हो चुके हैं सर, ड्रेनें पाइप हर चीज़ साइड मुकम्मल हो चुकी है।